अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज हमारे पास एक डॉलर्स कंपनी का माइक्रोवेव ओवन है। तो इसका मसला ये है कि ये पावर ऑन ही नहीं हो रहा। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे तो किस वजह से पावर ऑन इसकी नहीं हो रही। तो चलें जी, शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसको ऑन करेंगे। ये इसका शू हम लगाते हैं जी पावर प्लग में। तो इसमें कोई बीप वगैरह नहीं आई। आप इसका जो है बॉडी को खोलेंगे इसकी और चेक करते हैं कि इसमें जो इसकी ऑन होने वाला सिस्टम है उसमें किस जगह पे मसला है। तो सबसे पहले हम इसकी बॉडी को ओपन कर लेते हैं। तो उसके बाद हम आगे चेक करते हैं कि इसमें किस किस्म का फॉल्ट है। अब इन्हें इस तरह बारी बारी सारे स्क्रू खोल लेने। इसमें 3 स्क्रू ये पीछे वाली साइड पे लगे हैं। तो सबसे पहले हम इसकी बॉडी को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आप देखें कि इसके अंदर ये पावर केबल आपने इसकी चेक करनी है सबसे पहले। और इसके बाद आपके पास इसमें ये एक फ्यूज़ लगा हुआ है। ये इस फ्यूज़ को चेक करना है और कि ये डैमेज तो नहीं है। अगर ये डैमेज है तो ये आपको चेंज करना पड़ेगा। और दूसरी चीज़ ये चेक करनी पड़ेगी कि ये डैमेज किस वजह से हुआ है। तो सबसे पहले हम इसकी तार को चेक करेंगे। मीटर को सीरीज़ में करके चेक कर लेते हैं। सबसे पहले आपने ये मीटर को रखना है और फिर प्लग को आपने चेक करना है। इसकी पहले एक पिन पे एक तार अटैच करें और दूसरी जो है ये इसका ये जंपर लगा हुआ है। इस जंपर पे देखें तो ये हमारी बीप देने लगा मीटर। इसका मतलब है ये हमारा वायर ठीक है। और इसके दूसरे पॉइंट को आपने इसी तरह ये दूसरे पॉइंट पे रखनी है और दूसरा आपने इसका दूसरी साइड पे रखना है। तो वायर्स हमारी ठीक है। तो इसके बाद हम फ्यूज़ को चेक कर लेते हैं। फ्यूज़ हमने निकाल लिए। तो फ्यूज़ को इसी तरह आपने चेक करना है। तो ये देखिए हमारा फ्यूज़ जो है वो काम नहीं कर रहा। तो लिहाजा इस ऑन में मसला जो है इस फ्यूज़ का ही है। तो हम इस फ्यूज़ को एक दफ़ा चेंज करके चेक करते हैं। तो ये जी हम नया फ्यूज़ ले आए हैं। ये हमारे पास जो फ्यूज़ है 10 एम्पेयर है। ये वाला ये फ्यूज़ हमारे पास 10 एम्पेयर है। इस फ्यूज़ को हम इसमें इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद हम ओवन को ऑन करके चेक करते हैं। बाज़ दफ़ा हमारे वोल्टेज जो वापटा से आ रहे होते हैं वो थोड़े कम ज़्यादा होने की वजह से ये हमारे फ्यूज़ जो है वो डैमेज हो जाते हैं। तो इस वजह से हम इसका एक दफ़ा फ्यूज़ जो है वो ऑन करते हैं चेंज करके। तो वैसे चेक कर लेते हैं अगर फ्यूज़ दोबारा ब्रेक होता है फिर इसके आगे कोई शॉर्ट सर्किट है तो वो हम चेक करेंगे। अब हम इसको एक दफ़ा पावर दे के चेक करते हैं। तो ये हम इसकी पावर ऑन करने लगे। ये देखें कि हम पावर देते हैं तो हमारा जो ओवन ऑन हो गया। तो अब हम इसको ये देखें और ये स्टार्ट है। देखें हमारा ओवन सिस्टम ऑन है। मैं आपको इसकी लाइट अंदर से भी चेक करवा देता हूँ। तो ये इस तरह के छोटे छोटे फॉल्ट होते हैं
जो आप घर में इसको आसानी से क्लियर कर सकते हैं।